प्रॉब्लम बता देता हूँ। ये मिक्सर जो है आवाज़ कर रहा है, जैसे कि मैं आपको चालू करके बता दूंगा। ये मिक्सर चालू ज़रूर है, लेकिन इसमें से जो है अलग अलग आवाज़ें आ रही है। तो चलिए मैं बता देता हूँ आपको चालू करके। आप इसका आवाज़ ध्यान से सुनिएगा। ये मिक्सर जो इस तरह से आवाज़ कर रहा है, तो हमें इसे रिपेयर करना है। तो चलिए अब हम जो है इस मिक्सर को खोल लेते हैं। चलिए अब मैंने जो है ये मिक्सर खोल लिया है। इसके ब्रश जो है बिल्कुल भी एकदम सही है। तो अभी मुझे इसका एक प्रॉब्लम समझ में आया है, जो कि है, मैं आपको बता देता हूँ। इस मोटर में जो है बहुत ही ज़्यादा प्ले है, ऊपर नीचे हो रही है बहुत ही ज़्यादा। इसकी सेटिंग के लिए हमें जो है ये जो ऊपर का नट है ये वाला, इसे लूज़ करना होगा। बोल्ट को लूज़ करना है और नट को टाइट करना है। और अब हमें प्ले देखना है। फिर भी बहुत प्ले है, हमें इसे और भी टाइट करना पड़ेगा। इसे अभी मैं खोल कर देख लेता हूँ कि इसमें प्ले क्यों आ रहा है इतना। इस नट को हमें जो है खोल लेना है और इसमें थोड़ा सा हमें ऑयल डाल देना है। ऑयल बहुत ही ज़रूरी होता है, कभी कभी सिर्फ ऑयल से ही हमारा पूरा काम हो जाता है। तो चलिए मैं इसे फिर से टाइट कर देता हूँ। इस नट को टाइट कर देना है हमें। अब ये बोल्ट को भी हमें टाइट कर देना है। चलिए अब हम जो है इसके ऊपर से ऑयल डाल देते हैं। कपलर निकाल के हमें जो है इसमें ऑयल छोड़ देना है और हमें इसमें अच्छी तरह ऑयल डालना है, ज़्यादा ऑयल डालना है। हमने जो इसमें ऑयल डाल दिया है, अब हम इसे चालू कर देख लेते हैं। हमारा जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ अब जो है ऑयल से सॉल्व हो चुका है, वो भी पूरा के पूरा। इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ चल रहा है। इसमें हम थोड़ा और अब हम जो है इसे पैक कर देते हैं। तो हम जो है इसमें थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे और इसका जो कपलर है आप देख सकते हो, इसका आवाज़ जो है पूरी तरह से गायब हो चुका है और मिक्सर जो एकदम स्मूथली चल रहा है। अब हम इसमें कपलर लगा देते हैं फिर से। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो या इस वीडियो ने आपको थोड़ी सी भी अगर हेल्प किया हो, तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।